अच्छा लंबा सांस खींचेंगे, ये नीचे दर्द सांस छोड़ेंगे, नीचे दर्द होता है ऊपर सांस खींचेंगे, सांस छोड़ो, फिर से लंबा सांस खींचेंगे, सांस छोड़ेंगे, फिर से लंबा सांस खींचेंगे, सांस छोड़ेंगे, क्या हुआ यहाँ पे? नहीं गिरेगा। हाथ में हल्का हो गया ये थोड़ा टाइट है ये वाला नहीं कम थोड़ा सा कम ठीक है बस इसको ही लगाना इसमें तो आ रहा है इसमें थोड़ा कम है सर में जो भारीपन सा होता है वो क्या हो रहा है?